Today, I am going to teach you the poem of the hive, No Man Are Foreign. Firstly, we will pay attention for the title here, No Man Are Foreign. No man means कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं है. कैसा नहीं है? Foreign, विदेशी नहीं है. अगर विदेशी नहीं है तो कैसे हो गए? एक ही देश के हो गए. Poet want to say that on this earth, No man are foreign, कोई भी विदेशी नहीं है. All are of same country. सभी क्या है? Same country को belong करने वाले हैं. As you are seeing in this picture here, it is a earth and these are different kinds of country, different countries, but they are interlinked with each other because they belong to only this earth. Then those persons who belong to one earth, how they are foreigner? अगर वो एक ही अर्थ को बिलोंग करते हैं तो हम उन्हें फॉरिनर क्यों कह सकते हैं? क्यों कहते हैं? इट इज आर ओन डिफरेंस. वी हैव डिफ्रेंशिएट देम बिकॉज वी हैव अ बाउंड्री दैट इट इज द कंट्री ऑफ यूएसए, इट इज चाइना, इट इज पाकिस्तान, इट इज इंडिया. This type of boundaries we have given. All people are given. But if we cut the all boundaries, then all persons are same. All person belong to same country. So poet is saying here, no man are foreign. Poet has given this title, no man are foreign. Koi bhi videshi nahi hai. All are belong to same earth. So all are same. Through this poem, the poet want to give the message, universal brotherhood. Universal brotherhood means sabhi ka bhaichara, sarvbhaumik bhaichara. Jaisa aapne pehle kahin Hindi mein, Sanskrit mein aisa padha hoga, suna bhi hoga, Vasudev Kutumbakam. Vasudev Kutumbakam mein bhi yahi cheez aa jati hai ki jitni bhi prithvi par nivas karne wale hain, wo sab kya hain? Ek hi parivar ke hain. And this poem is composed by James Kirkup. Poet is here, James Kirkup. It is very compulsory to know that what is the name of the poem and who is its writer, who is its poet. Now we are going to start our poem, No Man Are Foreign. Everyone will pay attention in your book. Remember, no men are strange, no country is foreign, beneath all uniforms, a single body breathes. Like ours, the land our brothers walk upon is earth like this, in which we all shall lie. Poet is saying here, remember, yaad rakhiye aap, no men are strange. कोई भी अजनबी नहीं है. इट मीन सब एक दूसरे से परिचित हैं. नो कंट्री इज फॉरेन, कोई भी देश विदेशी नहीं है, सभी एक ही देश के हैं. बीनीथ ऑल यूनिफॉर्म्स, बीनीथ मीन्स अंडर. बीनीथ ऑल यूनिफॉर्म्स, यूनिफॉर्म्स Poet want to say that uniforms used by official government, official persons, just like military, who protect, who save our earth, जो हमारे देश को बचाता है, हमारी धरती को बचाता है, वो military क्या पहनती है? Uniform. और वो चाहे USA की military हो, soldier चाहे USA का हो, चाहे India का हो, चाहे Pakistan का हो, चाहे China का हो, चाहे किसी भी देश का हो, पहनते सब uniform है. आ सिंगल बॉडी ब्रीथ, और उस यूनिफॉर्म के नीचे सभी के पास एक सिंगल बॉडी होती है. सभी अंदर से सांस ही लेते हैं, ब्रीथ करते हैं. सभी के अंदर जितनी भी टाइप की यूनिफॉर्म कोई भी पहन रहा है, चाहे वो कहीं का भी सोल्जर हो, कहीं का भी डॉक्टर हो, कुछ भी हो, वो सभी क्या करते हैं? सभी यूनिफॉर्म पहनते हैं. और यूनिफॉर्म के अंदर एक ही बॉडी होती है, सबकी बॉडी सेम होती है. नो डिफ्रेंशिएट बिटवीन ऑफ देम, नो डिफरेंस. तो पॉइंट कह रहा है
कि यूनिफॉर्म के नीचे एक सिंगल बॉडी ब्रीथ करती है लाइक आर्स, जो हमारे ही जैसी होती है। हम भी तो यूनिफॉर्म पहने हुए होते हैं और हमारे अंदर भी वैसी ही ब्रीदिंग करने की का प्रोसेस है, वैसे ही हार्ट है, बॉडी बनी हुई है, तो सभी उस बॉडी के ऊपर ही यूनिफॉर्म पहनते हैं। इट मीन्स वो भी हमारे जैसे ही है, दे आर नॉट फॉरिनर। द लैंड आवर ब्रदर्स वॉक अपॉन इज अर्थ लाइक दिस। पॉइंट इज सेइंग हियर कि वो लैंड जिस पर हमारे वो भाई, कौन से भाई, जो दूसरे देश के हैं, वो लैंड जिस पर हमारे भाई चलते हैं इज अर्थ लाइक दिस, वो भी हमारी इसके जैसी ही अर्थ है। इसमें अर्थ तो एक ही है ना, और उस पर क्या हो रहा है, अलग अलग कंट्रीज हमने बना रखी है, और वहां कंट्रीज में क्या है, हमारे जैसे ही भाई हैं जो इस अर्थ पर चलते हैं, रहते हैं, इन विच वी ऑल शैल लाई, और उसी अर्थ में हम सब लेट जाएंगे, सब लेट जाएंगे, दफना दिए जाएंगे जब हम मरेंगे। यानी इसी अर्थ पर हमारा जन्म हुआ है एंड इसी अर्थ पर हम मर जाएंगे। सो वंस अगेन पे अटेंशन, पॉइंट वन टू से दैट रीडर लिसनर रिमेंबर दिस पॉइंट दैट नो मैन आर फॉरेन बिकॉज ऑल बिलोंग टू सेम अर्थ, बिकॉज ऑल यूज अ सिंगल बॉडी टू ब्रीद, बिकॉज ऑल पर्संस वॉक अपॉन द अर्थ and they are same, all person has taken their birth on the same earth and they will also grave on the same earth. So it is saying ki hum sab same hain, ek hi hain, koi different nahi hai, koi different country ko belong nahi karta hai, because hum sab kaise hain, hum sab same earth ko belong karte hain, so no man are foreign, koi bhi videshi nahi hai, सभी एक ही देश के रहने वाले हैं, सभी के अंदर एक ही जैसी ब्रीदिंग होती है, सभी एक जैसी यूनिफॉर्म पहनते हैं, जितने भी सोल्जर सब जगह होंगे वो सभी सेम यूनिफॉर्म पहने होते हैं। इट मीन्स यूनिफॉर्म कोड सभी का होगा और उसके नीचे सिंगल बॉडी ही ब्रीद करेगी और सभी चलते ही हैं उस अर्थ पर और सभी उस अर्थ का प्रॉपर उसी तरीके से यूज करते हैं जैसे हमारे देश के करते हैं। इट मीन्स कोई देश अलग नहीं है। नेक्स्ट, दे टू अवेयर ऑफ सन एंड एयर एंड वॉटर आर फेड बाय पीसफुल हार्वेस्ट। वे सभी उसी सन को जानते हैं, उसी हवा को जानते हैं, उसी वॉटर को जानते हैं जो पीसफुल हार्वेस्ट के रूप में, जिसके द्वारा पीसफुल हार्वेस्ट तैयार की जाती है और उस हार्वेस्ट का यूज सभी करते हैं। इट मीन्स सन सबके लिए सेम है, एक ही सन है पूरी अर्थ पर, अलग अलग डिफरेंट सन तो नहीं है, सभी के लिए अर्थ पर एक ही सन बना हुआ है, सन डिफरेंट नहीं है, वो चाहे किसी भी देश के लिए हो सबके लिए यूज में आ रहा है, ठीक है। इन द सेम वे मून भी एक ही है, मून भी डिफर नहीं है, एयर भी एक ही जैसी चल रही है, सभी के लिए एयर चल रही है, किसी के लिए भी डिफर नहीं है एयर। एंड पीसफुल हार्वेस्ट, जो इन सब चीजों के द्वारा, हवा पानी सब कुछ चाहिए ना सब फसल के लिए भी, क्रॉप के लिए, तो वो जो फसल तैयार हो रही है उससे सभी को सेम फीडिंग मिल रही है, यानी सभी को सेम तरीके से खाने के लिए मिल रहा है। बाय वार्थ लॉन्ग विंटर स्टार्म, पॉइंट इज सेइंग हियर, युद्ध के समय में भी जो लंबी लंबी रातें होती हैं, जैसे सर्दियों में रातें लंबी हो जाती हैं, ऐसे युद्ध के समय में भी इंसान खाने के लिए तरस जाता है, खाने के लिए मुश्किल से मिल पाता है, बिल्कुल उसी तरीके से विंटर के सीजन में भी कुछ क्रॉप्स हमें कम मिल पाती हैं या कुछ व्यक्ति भूखे मरने लग जाते हैं। तो यहाँ पॉइंट इज कंपेयरिंग वॉर विद विंटर सीजन, कि विंटर सीजन की तरीके से ही वॉर के सीजन, वॉर के टाइम में भी व्यक्ति भूखे मरने लगते हैं जब युद्ध होते हैं। तो व्हाई वी आर फाइटिंग विद ईच अदर, पॉइंट इज सेइंग दैट व्हाई वी आर फाइटिंग विद ईच अदर, व्हाई दिस टाइप ऑफ वॉर इज हैपनिंग हियर और ऑन दिस अर्थ, व्हाइल वी आर ऑल बिलोंग टू सेम अर्थ हियर, वी आर यूनिवर्सल ब्रदरहुड, वी बिलोंग टू सेम अर्थ, देयर हैंड्स आर आर्स,
and in their lines we read, our labor not different from our own. Poet is saying कि उनके हाथ सबके सेम होते हैं, हमारे जैसे ही होते हैं, सबके हाथ अलग अलग तो नहीं होते, किसी के हाथ ऐसे तो नहीं है कि फिंगर यहाँ के प्लेस पर यहाँ होती हो या यहाँ के प्लेस पर यहाँ होती हो, किसी देश में ऐसा है नहीं है, ऐसा कोई देश नहीं है जिसके देश में फिंगर्स अलग तरीके से होती हैं, हैंड्स कहीं और जगह पर लगे होते हैं, सबके सेम तरीके से कहीं अलग लगे हुए हैं, ऐसा नहीं है. सो पॉइंट वांट टू से दैट इन दिस वे ऑल आर सेम, ऐसे भी सभी सेम है, और सभी के हाथों में रेखाएं होती हैं, सभी के हाथों में लेबर करने का तरीका लिखा हुआ होता है कि इसको कैसे अपने जीवन में लेबर करनी है. अ लेबर नॉट डिफरेंट फ्रॉम अवर ऑल, उनका जो काम करने का तरीका है, उनकी जो लेबर है वो भी डिफरेंट नहीं है, सभी लेबर करते हैं अपने अपने फील्ड में, सभी लेबर करते हैं, एंड दे आर सेम. सो पॉइंट वांट टू गिव अस दिस मैसेज दैट इफ सन इज वन, मून इज वन, एयर फॉर ऑल एंड अर्थ इज आल्सो फॉर ऑल, देन हाउ कैन वी से दैट वी आर डिफरेंट, वी आर फॉरेनर्स, वी आर स्ट्रेंज, हाउ. He wanted to give only this message that we are not foreigner, we are not different, we are same. Let us remember we have eyes like ours that walk or see, and strength that can be won by love. In every land is common life that all can recognize and understand. Point is saying here, रिमेंबर, याद रखिए, दे हैव आईज लाइक अस, उनकी आंखें भी हमारे जैसी हैं, दैट वॉक और स्लीप, जो सोती हैं और जागती हैं, ऐसा तो नहीं किसी की आंखें यहाँ के प्लेस पर यहाँ लगी होती हो, ऐसा नहीं है, सबकी आंखें यहीं पर होती हैं, सबकी आंखें यही प्रोसेस करती हैं जो हमारी कर रही है, सबकी आंखें सोती भी हैं और जागती भी हैं, ऐसा नहीं है कि आंखें किसी के देश में हाथ वाला काम करती हूँ, किसी के देश में पैर वाला काम करती हूँ, ऐसा तो नहीं है, सभी देशों में आंखें सेम काम करती हैं, सो दे आर जस्ट लाइक अस, वे फिर भी हमारे जैसे ही हो गए, एंड स्ट्रेंथ दैट कैन बी वॉन बाय लव, और चाहे कितनी भी बड़ी ताकत किसी के अंदर हो, हम उसे प्यार से जीत सकते हैं. पॉइंट ये बताना चाह रहा है कि कितनी भी बड़ी शक्ति हो उसको हराना मुश्किल हो जाए ऐसा कहा जाता है, बट हम उसे प्रेम से जीत सकते हैं, चाहे किसी भी देश की शक्ति हो, यानी कि हमें आपस में कैसे रहना होगा, यूनिवर्सल ब्रदरहुड में रहना होगा, हमें प्रेम से रहना होगा, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ रहना होगा. इन एवरी लैंड इज कॉमन लाइफ, हर एक धरती पर, हर जमीन पर कॉमन जीवन है. जमीन से मतलब है कि हमने अलग अलग देश बांट लिए अपने, तो ये जमीन मेरी है, ये मेरी है, ये मेरी है, इस तरीके से हमने बता दिया. तो इन एवरी लैंड इस कॉमन लाइफ, जीवन बिल्कुल साधारण है, वही तरीका है जीवन का, दैट ऑल कैन रिकॉग्नाइज एंड अंडरस्टैंड, जिसे सभी पहचान सके एंड अंडरस्टैंड और समझ सके. पॉइंट वन टू से हियर इन दीज लाइंस दैट ऑल पर्संस, दोस हु बिलोंग टू दिस अर्थ, आइदर दे आर ऑफ डिफरेंट कंट्रीज, बिलोंग टू डिफरेंट कंट्रीज, but they are same because they have eyes just like ours and they have strength that can be won by love and every person's life is common for all and this type of common life can be recognized and understood by everyone. So how we are different, how we are foreigners, nobody is foreigner here, nobody is a strange here, only they are same, they belong to same country, they are universal brotherhood life, they have brotherhood life. Let us remember whenever we are told to hate our brothers, it is ourselves that we shall dispossess, betray, condemn and remember. We who take arms against each other, poet is saying let us remember, yaad rakhiye. Whenever we are told to hate our brothers, जब हमसे कहा जाता है कि हमारे भाइयों से नफरत करो, it means एक देश के व्यक्ति दूसरे देश से नफरत करने के लिए प्रेशराइज किए जाते हैं, फोर्स किए जाते हैं, इट इज ourselves, ये भी हम ही हैं, हम ही तो एक दूसरे से कहते हैं ये अच्छा नहीं है, ये बुरा नहीं है, ये बुरा है, ये अच्छा है,
ये सब चीजें हम ही तो कर रहे हैं, हम ही एक दूसरे को बता रहे हैं और हम ही एक दूसरे से बताकर दूसरे के प्रति क्या उत्पन्न कर रहे हैं, हेट, जेलसी, दैट वी शैल दिस प्रोसेस बीट्रे कंडमन. रिमेंबर वी हू टेक आर्म्स अगेंस्ट ईच अदर. कोई कह रहा है कि वी शैल दिस प्रोसेस बीट्रे, दिस प्रोसेस नफरत करना, बीट्रे धोखा देना, कंडमन निंदा करना, ये सब क्या है, हम इन चीजों से हमें वंचित रहना, डिस्पोज डेप्राइव दिस कॉजेस मींस डेप्राइव, डेप्राइव मींस किसी को किसी के अधिकारों से किसी चीज से वंचित कर देना, बीटरे किसी के काम में धोखा दे देना, कंडमन किसी की निंदा करते रहना. रिमेंबर ये चीजें, वी हू टेक आर्म्स अगेंस्ट ईच अदर, जो हम एक दूसरे के प्रति हथियार उठा लेते हैं, इट मीन्स एक दूसरे को पहले एक दूसरे से हेट करना सिखा दिया, फिर उसके लिए उसे निंदा करना सिखा दिया, धोखा दे दिया, ये सारे काम करके फिर हम क्या कर लेते हैं, वॉर. अब वॉर होगा, अब युद्ध होगा, अब हथियार उठाइए, ये सब करने वाले भी हम ही हैं. इट इज ह्यूमन अर्थ दैट वी डिफाइल, डिफाइल मीन्स डिफाइलमेंट पॉल्यूट. हम क्या कर रहे हैं इस तरह से, जब हमने हथियार उठा लिए तो हुआ क्या, ये जो हमारी ह्यूमन अर्थ है वो पॉल्यूट हो गई. कैसे हो गई पॉल्यूट, हाउ इट इज पॉसिबल, कि जब वार हुआ, हमने आर्म्स उठाए, एक दूसरे को मारा, ब्लड शेड हुआ वहां पर, डेड बॉडीज गिरी, तो उससे क्या होगा, अर्थ पॉल्यूट हो जाएगी. और हेल्स ऑफ फायर एंड डस्ट आर प्रेज इन नो सेंस ऑफ एयर दैट इज एवरीवेयर आर ऑन. Point is saying here कि हमारा जो फायर का है स्वर्ग है, नर्क है ये, एंड धूल हवा की जो मासूमियत को हमने क्रोध में बदल कर सामने रख दिया है, उससे जो हमारी स्वर्ग वाली वो धरती थी वो क्या बन गई, हेल बन गई. हेल्स ऑफ फायर, क्या बन गई वो, हेल्स ऑफ फायर, बिकॉज ऑफ वार, बिकॉज ऑफ आर हेट, डिफ्रेंशिएटनेस, डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव, अलग करने वाली चीजें. और इससे हमारी हवा भी कैसी हो गई, ऑफ एयर दैट इज एवरीवेयर, और जो हमारे चारों तरफ थी वो सब भी पॉल्यूट हो गई. रिमेंबर नो मैन आर फॉरेन, नो कंट्री इज स्ट्रेंज. पॉइंट बार बार यही कहना चाह रहा है कि इस धरती पर हम जितने भी व्यक्ति हैं वो सब सेम हैं, हम फॉरेनर नहीं है, स्ट्रेंज नहीं है. इस विश्व को हम सब ने बनाया है मिलकर, और ये जो झगड़े के कारण है, इन झगड़े के कारण से ही हम क्या कर देते हैं, डिस्क्रिमिनेशन. पहले जॉइंट फैमिली हुआ करती थी, ऑल पर्सन्स बिलोंग टू अ हाउस एंड रिमेन इन द जॉइंट फैमिली, बट नाउ दे आर इन सेपरेट सेपरेट होम एंड हाउस. व्हाई, बिकॉज ऑफ हेट, बिकॉज ऑफ फीलिंग्स ऑफ जेलसी. सो वी शुड नॉट हेट विद ईच अदर, वी शुड अंडरस्टैंड दिस मैसेज दैट इज गिवन बाय पॉइंट यूनिवर्सल ब्रदरहुड. हमें ये मैसेज समझ लेना चाहिए पॉइंट का, जो पॉइंट हमें देना चाहता है कि यूनिवर्सल ब्रदरहुड है. ये धरती कैसी है, दिस अर्थ इज यूनिवर्सल ब्रदरहुड, वी आर ऑफ सेम कंट्री, हवा पानी सब सेम है, सूरज चांद सब हमारे लिए सबके लिए सेम है. वाई वी आर डिफरेंट, why we have given this type of differentiation, we are differentiating here, we are discrimination, giving discrimination here, kyun humne discrimination de diya hai. Poet want to give in this poem some type of figure of speech, alliteration and metaphor. In the starting line you are seeing here body and breathe, body and breathe. Here is alliteration. What device is used here? Alliteration. What is using here? Alliteration. Repetition. जहां पर एक ही consonant को repeat किया जाए, that is called alliteration. It is in the first stanza, second line, body beat. Here and second stanza, second line. Was long winter, here is metaphor. क्या है यहां पर, metaphor.
इट इज ऑल्सो अ फिगर ऑफ स्पीच. मेटाफर मीन्स वॉर का के साथ किसका कंपेरिजन किया गया, विंटर का. विंटर के सीजन में लंबी रातें होती हैं, खाने के लिए परेशानी हो जाती है, कुछ साधन कम जुटा पाते हैं. ऐसे ही वॉर में भी होता है. द पॉइंट इज गिविंग हियर टू टाइप्स ऑफ फिगर ऑफ स्पीच. नो राइमिंग स्कीम हियर बिकॉज ऑल आर डिफरेंट, ऑल लाइन्स आर डिफरेंट. सो यू विल लर्न दैट नो मैन आर फॉरेन, ऑल आर स्ट्रेंज.